यह है गोल्डन फेजेंट, दुनिया के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक। इसके रंग इतने चमकीले होते हैं कि ऐसा लगता है जैसे किसी कलाकार ने इसे पेंट किया हो। इसके सिर पर सुनहरा ताज, पीठ पर लाल और नारंगी रंग और लंबी डिजाइनदार पूंछ इसे और भी शानदार बनाती है। लेकिन खास बात यह है कि इतनी खूबसूरती के बावजूद ये बहुत शर्मीला होता है। ये ज्यादा समय झाड़ियों और पेड़ों के बीच छिपकर बिताता है ताकि खुद को शिकारियों से बचा सके। यानी नेचर ने इसे खूबसूरती तो दी, लेकिन साथ में सावधानी भी। लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।